तो लीजिए आपके बीच में मध्य विद्यालय त्रेतपाली की बालिका चंदा जो क्लास 8 में पढ़ती है, माँ शारदे पर एक गीत सुनाएगी। लेकिन उसके पहले हम चाहेंगे कि अपना नाम, पिता का नाम परिचय दें। मेरा नाम चंदा कुमारी है। मेरे पिताजी का नाम उदय पासवान, घर पाली, थाना नौतपुर, जिला पटना। इस विद्यालय में पढ़ते हैं, राजकीय मध्य विद्यालय त्रेतपाली। धन्यवाद। आप गाना कहाँ से सीखे? हम गाना सीखे टीवी पे, ऐसे गाने के लिए। ठीक है, धन्यवाद। ये टीवी से गाना सीखिए, इसको सिखाने वाले कोई नहीं है? घर में कोई गीत गाती है? नहीं, सिर्फ हम ही गाते हैं वहाँ पर, ऐसे ही। तो चलिए एक बार जो फिर जोरदार ताली मारिए चंदा के नाम पर। चांद जैसा मुखड़ा लेके आई त्रेतपाली मध्य विद्यालय में, चंदा के नाम आज की शाम। पकड़ लो। कहाँ तू बीना बजा रही है, इस मंजू ज्ञान से तू जग को लुभा रही है। माँ शारदे कहाँ तू बीना बजा रही है, इस मंजू ज्ञान से तू जग को लुभा रही है। किस भाव में भवानी तू मग्न हो रही है, विनती सुन ले मेरी ओ शारदा भवानी। किस भाव में भवानी तू मग्न हो रही है, विनती सुन ले मेरी ओ शारदा भवानी। माँ शारदे कहाँ तू बीना बजा रही है, इस मंजू ज्ञान से